रोड मोड्स में एडवांटेज ये है कि आप ऐसे टेरेन में, कर्वी रोड्स में आप नॉर्मल जैसे ड्राइव करते हो वैसे भी कर सकते हो। ऑफ रोड आया तो यू कैन स्विच गियर्स और इंजन ब्रेकिंग करके जो एक फीचर होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हो आप, जिसमें आपका इंजन स्लो डाउन करेगा। वैन ऐसे स्लो डाउन कैसे, मतलब आप सोचे आपने कार ड्राइव करते वक्त ये देखा होगा, फिफ्थ गियर में आप चला रहे हो हाई स्पीड में, अभी आपको सडन ब्रेक कर रहा था तो आप माइनस गियर करते हो 5 4 3, तो जो इंजन का जो साउंड आता है जब आप माइनस करते हो तब, तो वो वाला चीज़ उतारना ही पड़ेगा, शायद रखना पड़ेगा, नहीं रखना नहीं पड़ा। तो जैसे आप इंजन ब्रेक जब आप 5 4 3 2 1 गियर शिफ्ट करते हो स्पीड में, तो आपको वो जो इंजन आपका रेव करता है, स्लो करने में मदद करता है। ब्रेक्स के साथ साथ आप माइनस गियर करके जो यूज़ करके इस्तेमाल करते हो उसको, वो चीज़ इधर इंजन ब्रेकिंग आप बाय डिफ़ॉल्ट मोड्स होता है, हर मोड में एक एक लेवल का इंजन ब्रेकिंग होता है। कस्टम मोड में आप इंजन ब्रेकिंग हाई और लो भी कर सकते हो, यूज़र 1 यूज़र 2 में, जहाँ पे आप अपने तरीके से इंजन का ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हो। तो जब इंजन ब्रेकिंग हाई होता है ऑफ रोडिंग मोड्स में, आपका ब्रेक का इस्तेमाल ज़्यादा करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो अच्छा है, आप उस पर प्रैक्टिस करना तो बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि गाड़ी गलती नहीं करता, राइडर ही गलती कर सकता है। गाड़ी का जितना हो सकता है उतना एक्सट्रीम इलेक्ट्रॉनिक्स करके वो सॉफ्टवेयर इतना सब होता है इसमें कि हमें यूज़ करने का सीखना ज़रूरी है। तो यूट्यूब वीडियोस हैं, उनके वेबसाइट में एक्सप्लेनेशन है, इनका सर्विस मैनुअल बहुत ही मोटा और ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। जस्ट इनके बटन्स की तरह 1000 बटन्स दे दिए हैं हैंडल में, अभी तक ये एक एक अलग अलग ग्लव्स में अलग अलग तरीके में हॉर्न बजाना पड़ता है। हॉर्न इधर है, एंटर बटन इधर है, इंडिकेटर इधर है। तो आप सब सीखना है आपको। इंडिकेटर डालने के बाद इंडिकेटर बंद करने जाते हो, कभी कभी हॉर्न बजा देते हो, लोग मुड़ के देखते हैं कि क्या हाँ बोलते सॉरी सीख रहे हैं, तो इसको देख के थोड़ा चुप हो जाता है, चलो ठीक है बड़ा गाड़ी है, अच्छा है, ऐसे ही मारा होगा हॉर्न बोल के। बट हाँ, सोल्यूशन इज स्विच टू ऑफ रोड और ग्रेवल मोड। समटाइम्स ऑफ रोड में आपको उसका पिकअप नहीं मिला, आपको देखना पड़ेगा ग्रेवल मोड में क्या चेंजेस है, इंजन ब्रेकिंग कितना है, ड्रिफ्ट कितना हो रहा है गाड़ी आपका, तो वो सब देख के आप एस्टिमेट करके निकाल सकते हो। चलिए कुछ दुकान दिख रहा है, चाय मिल जाए तो भाई चाय का ब्रेक बहुत ही जल्दी अपडेट करते हैं। चलिए बाय बाय।